ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ, ସପ୍ତାହର ପ୍ରଥମ ଦିନରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିଥାଅ ଏବଂ ତା ପର କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଯାହା ଶିଖିଥାଉ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିଥାଅ। ତେବେ ଆଜିର କ୍ଲାସ ତୁମର ଅଭ୍ୟାସର କ୍ଲାସ ଅଟେ ଏବଂ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଯାହା ସବୁ ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ ଏବଂ ତାହା ସହିତ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। କ୍ଲାସ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆସ କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖିବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ କି ସେକ୍ସନ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ତୁମେ ସେକ୍ସନ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମର ପାରାଗ୍ରାଫ କିମ୍ବା ଲାଇନ୍ର ଚାରିପାଖରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ, କିନ୍ତୁ ତୁମେ ସେହି ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିସାରିବା ପରେ କରିପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ ନକରି ସେକ୍ସନ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ, ତେବେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ବକ୍ସ ପାଇବ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମେ ଟାଇପ୍ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଟେବୁଲ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଏହା କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ? ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ର ଏବଂ କଲମ ଦ୍ୱାରା ତିଆରି ହୋଇଥାଏ। ଏହା ଠିକ୍ ତୁମର ଗଣିତ ଖାତା ଭଳି ଦେଖାଯାଇଥାଏ ଏବଂ ଏଥିରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ବକ୍ସ ରହିଥାଏ ଯାହାକୁ ସେଲ୍ କୁହାଯାଏ। ଏହି ସେଲ୍ ଗୁଡ଼ିକ ର ଏବଂ କଲମ ତିଆରି କରିଥାଏ। ଟେବୁଲକୁ ତୁମେ ଅନେକ କାମ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ, ଯେମିତିକି ଲିଷ୍ଟ ତିଆରି କରିବା, ତୁମକୁ ତୁମର ଅଫିସ୍ କାମରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ, ରିପୋର୍ଟ କାର୍ଡ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ, କ୍ୟାଲେଣ୍ଡର ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ, ଛାତ୍ରମାନଙ୍କର ମାର୍କ କିମ୍ବା ସେମାନଙ୍କର ଅନ୍ୟ ସୂଚନା ରଖିବା ଇତ୍ୟାଦି ପାଇଁ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ମର୍ଜ ସେଲ୍ କ'ଣ ଅଟେ? ମର୍ଜର ଅର୍ଥ ହେଉଛି କିଛି ମିଶାଇବା କିମ୍ବା ଗୋଟିଏ କରିବା। ତୁମେ ମର୍ଜ ସେଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଦୁଇରୁ ଅଧିକ ସେଲ୍କୁ ଗୋଟିଏ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଆମେ ସ୍ପ୍ଲିଟ୍ ସେଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ସ୍ପ୍ଲିଟ୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଅଲଗା କରିବା କିମ୍ବା ଭାଗ କରିବା। ସ୍ପ୍ଲିଟ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍କୁ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଅନେକ ସେଲ୍କୁ ଭାଙ୍ଗି ପାରିବ। ତୁମେ ସେଲ୍କୁ ହରାଇଜଣ୍ଟାଲି କିମ୍ବା ଭର୍ଟିକାଲି ସ୍ପ୍ଲିଟ୍ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ସେଲ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ସେଲ୍ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ସେଲ୍କୁ ସୁରକ୍ଷିତ କରିପାରିବ, ଅର୍ଥାତ୍ ଯାହାଦ୍ୱାରା କେହି ବି ସେହି ସେଲ୍ ମଧ୍ୟରେ କିଛି ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଗୋଟିଏ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ହୋଇଥିବା ସେଲ୍କୁ କେମିତି ଅନ୍ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରାଯାଇପାରିବ? ଗୋଟିଏ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ହୋଇଥିବା ସେଲ୍କୁ ଅନ୍ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ତୁମକୁ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ସେହିଠାରେ ଆସିଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ ସେଲ୍ ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ଅନ୍ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ଅପସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଫର୍ମୁଲା ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଗାଣିତିକ କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବ, ଯେପରିକି ମିଶାଣ, ଫେଡ଼ାଣ ଏବଂ ଗୁଣନ କରିପାରିବ ଟେବୁଲରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନମ୍ବର ଗୁଡ଼ିକର। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର କ୍ଲାସ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ 5x5 ଅର୍ଥାତ୍ 5ଟି ର ଏବଂ 5ଟି କଲମର ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କର ଯେଉଁଥିରେ ବହିର ସୂଚନା ରହିବ, ଯେପରିକି ବହିର ନାମ, ବହିର ସଂଖ୍ୟା ଏବଂ ବହିର ଦାମ ରହିବ। କ'ଣ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଟେବୁଲକୁ ତିଆରି କରିଦେଲ କି?
वर्तमान तुमे गोटे र किपरी इनसर्ट करिबो देखाओ एवं आउ गोटे बहीर सूचना एही नुआ र रे लेखो। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं एही वीडियो को देखि करो। वर्तमान आमे गोटे नुआ र को किपरी इनसर्ट करिबा ताहा देखिबा एथि पई तुम टेबल रो सही जगह रे तुम कर्सर रख जो जगह रे तुम्हें रो को इनसर्ट करने पई चाहुछो एहा परे तुम कर्सर किंबा पॉइंटर को टेबल मेनू को नहीं क्लिक करो। तापरे इनसर्ट ऑप्शन को जाई रो ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे केतोटी रो को इनसर्ट करने पई चाहुछो एठारे सिलेक्ट कर पारिबो कर्सर पूर्वरो किंबा कर्सर परे सिलेक्ट कर पारिबो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि पारिबो एबे गोटे नुआ रो इनसर्ट होई जाइछि एवं तुम्हें इठारे डिटेल्स एंटर करि पारिबो जोंबळी वीडियो रे इठारे सीरियल नंबर 5 एवं बुक रो नाम इठारे टाइप करा जाइछि एवं तापरे बुक रो डिटेल इठारे टाइप करा जाइछि। एबळे भाबरे तुम्हें इठारे डिटेल्स फिलअप करि पारिबो एवं तार प्राइस केते अर्थात दाम केते इठारे तुम्हें एंटर करि पारिबो। एबळी भाबरे तुम्हें गोटे नुआ रो को इनसर्ट करि पारिबो। तापरे गोटे नुआ कॉलम इनसर्ट करो जेउथिरे एही बही गुडी करो परिमाण रहिथिबो। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान तुम्हारा टेबल रे गोटे नुआ कॉलम को इनसर्ट करिबा पई तुम्हारा कर्सर को सही जगह रे रख जेउ जगह रे तुम्हें कॉलम को इनसर्ट करिबा पई चाहुछ। एबे इठारे बुक डिटेल्स परे तुम्हारा कर्सर को रख तापरे तुम्हारा कर्सर को टेबल मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे इनसर्ट ऑप्शन को जाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी या परे एठारे कॉलम ऑप्शन को क्लिक करो। तुम्हें देखि पारिबो गोटे बॉक्स आसीबो एठारे तुम्हें केतोटी नंबर कॉलम इनसर्ट करिया पई चाहुछ एठारे सिलेक्ट करि पारिबो अप एरो की किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी एठारे नंबर बढ़ाई पारिबो एवं कर्सर परे किंबा कर्सर पूर्वरो एठारे सिलेक्ट करि पारिबो। एबे कर्सर परे अर्थात आफ्टर को सिलेक्ट करो तापरे ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा कर्सर परे गोटे नुआ कॉलम इनसर्ट होई जाइछि एवं एठारे तुम्हें मध्य इनसर्ट रो किंबा इनसर्ट कॉलम करि पारिबो एठारे टेबल टूल बार रो। एबे एही नुआ कॉलम रे तुम्हें डिटेल्स एंटर करो जे भली वीडियो रे एठारे क्वांटिटी लिखा जाइछि एवं प्रत्येक बही पई एठारे क्वांटिटी तुम्हें एंटर करि पारिबो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एई भाव रे तुम्हें नुआ कॉलम तुम्हारा टेबल रे इनसर्ट करि पारिबो। वर्तमान तुम्हें दाम रो कॉलम को केमिति स्प्लिट करिबो देखाओ। एही स्प्लिट कॉलम रे तुम्हें टंका आ पैसा देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान स्प्लिट सेल रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को प्राइस कॉलम को नियो एवं इठारे क्लिक करो। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टेबल मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे इठारे थिबा स्प्लिट सेल्स ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें सेल को केतोटी भाग रे भाग करिया पई चाहुछो इठारे तुम्हें सिलेक्ट करि परिबो एवं ताकु होराइजोंटली किंबा वर्टिकली स्प्लिट करिया पई चाहुछो एठारु सिलेक्ट करि परिबो। एबे होराइजोंटली को सिलेक्ट करो तापरे ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो एठारे प्राइस सेल टी दुईटी भाग रे भाग होई जाइछि होराइजोंटली। एबे एही नुवा सेल रे तुम्हार कर्सर को रख तापरे तुम्हारा कर्सर को टेबल मेनू को नियो
एवं स्प्लिट सेल को सिलेक्ट कर। एबे एही सेल टी को वर्टिकली स्प्लिट करिबा, एति पई एठारे वर्टिकली को सिलेक्ट कर, तापरे ओके बटन को प्रेस कर। तुम्हें देखि परिबो एही सेल टी दुईटी भागरे भाग होई जाइछि वर्टिकली। एबे एही अन्य सेल गुडी को सिलेक्ट कर, तापरे तुम्हारा कर्सर को टेबल मेनू को नहीं क्लिक कर, तापरे स्प्लिट सेल ऑप्शन को जाई गोटे थर क्लिक कर। एबे एठारे वर्टिकली ऑप्शन को क्लिक कर, तापरे ओके बटन को प्रेस कर। एबे आमे ए प्राइस रे आमे ए प्राइस कॉलम रे स्प्लिट करथिबा सेल को एठारे डाटा एंटर करिबा, जाकि टंका एवं पैसा पई रुपीज आरएस फॉर टंका एवं पैसा एभली एठार तुम्हें एंटर कर पारिबो तुम्हारा डाटा। एही भली भाबरे तुम्हें सेल को स्प्लिट कर पारिबो। तापरे तुम्हें पूर्वरु स्प्लिट करथिबा सही कॉलम गुड़ी को किपरि मर्ज करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे स्प्लिट करथिबा सेल को मर्ज करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एठा को नहीं इठारे रुपीज एवं पैसा को इठारे डिलीट करो डाटा को। तापरे इठारे तुम्हारा कर्सर रखी एही कॉलम टी को सिलेक्ट करो, इठारे प्राइस सेल टी को सिलेक्ट करो। तापरे तुम्हारा कर्सर को टेबल मेनू को नहीं क्लिक करो, तापरे मर्ज सेल ऊपर क्लिक करो। यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो प्राइस सेल टी मर्ज हो जाइछि। एबे सही परी प्राइस कॉलम रे थिबा अन्य सेल को सिलेक्ट करो जहाँ कि स्प्लिट होइतिला। तापरे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को पुनर्बार टेबल मेनू को नहीं क्लिक करो, तापरे मर्ज सेल ऑप्शन पाख को तुम्हारा कर्सर नियो एवं गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो एठारे संपूर्ण सेल गुड़िक मिसी गोटे हो जाइछि। एबे एठारे तुम्हारा कर्सर रख, एबे याकु अंडू करो जहाँ कि पूर्व अवस्था को आसी जिवो। एबे तुम्हें प्रथम सेल टी को सिलेक्ट करो, जो भाई वीडियो देखा जाइछि। तापरे तुम्हारा कर्सर को टेबल मेनू को नहीं क्लिक करो, तापरे मर्ज सेल ऊपर क्लिक करो। यह द्वारा यह गोटे हो जिवो, जो भाई तुम्हें वीडियो देखि पारछ सेई भाई तार परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो। पुनर्बार टेबल मेनू को जाई मर्ज सेल ऊपर क्लिक करो, सेई परी परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो। तापर टेबल मेनू को जाई पुनर्बार मर्ज सेल ऊपर क्लिक करो, सेई परी तार परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो जहाँ कि स्प्लिट होइतिला एवं पुनर्बार टेबल मेनू को जाई मर्ज सेल ऊपर क्लिक करो, सेई परी शेष सेल टी को सिलेक्ट करो। तापर पुनर्बार टेबल मेनू को जाई मर्ज सेल ऑप्शन को क्लिक करो। यह द्वारा स्प्लिट होइतिबा सेल गुड़िक पुनर्बार मर्ज होई जिवो। एही परी भाबरे तुम्हें मर्ज सेल रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें रो एवं कॉलम रो साइज को किपरि बढ़ाइबो ताहा देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान ऑटो फिट ऑप्शन को व्यवहार करि कॉलम रो विड्थ को बढ़ाइबा पई प्रथमे तुम्हें इठारे प्रथम कॉलम को तुम्हारा कर्सर नहीं इठारे क्लिक करो। यहाँ परे टेबल मेनू को जाए क्लिक करो। यहाँ परे इठारे ऑटो फिट ऑप्शन पाख को
तुम्हारा कर्सर नियो एवं एठारे कॉलम विड्थ को सिलेक्ट कर। यह द्वारा तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एही बॉक्स रे तुम्हें एठारे सिलेक्ट करी परिबो केतोटी कॉलम रो विड्थ को बढ़ाया पई चाहूछ। अप एरो की किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी तुम्हें एठारे याकू सिलेक्ट करी परिबो एवं विड्थ रो वैल्यू एठारे तुम्हें अप किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी एठारे वैल्यू सिलेक्ट करी परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाई छी। एबले बारे तुम्हें एठारे अप एरो की एवं डाउन एरो की को व्यवहार करी परिबो सिलेक्ट करबा पई। वर्तमान एठारे तुम्हें देखि परिबो कॉलम दुईटी अछि एवं विड्थ एठारे 1.20 अछि। एबे एठारे कॉलम गोटिए को करा जेतु प्रथम कॉलम रे आमे विड्थ को बढ़ाया पई चाहुछु एवं एठारे गोटिए विड्थ को सिलेक्ट कर एवं ता परे ओके बटन को प्रेस कर। तुम्हें देखि परिबो कॉलम 1 रो विड्थ तुम्हें देथिबा विड्थ अनुसार होय जैछि। एबे संपूर्ण टेबल को सिलेक्ट कर तापर टेबल ऑप्शन को जाओ तापर ऑटो फिट ऑप्शन को जाओ एठारे तृतीय ऑप्शन को सिलेक्ट कर। या द्वारा तुम्हें देखि परिबो एठारे संपूर्ण कॉलम सब कॉलम गुड़ी कर विड्थ समान होई जैछि। एही पर भाबरे तुम्हें कॉलम रा विड्थ को बढ़ाई परिबो। वर्तमान तुम्हें दाम रो कॉलम को व्यवहार करी समुदाय किपरि पाइबो ताहा देखाइबा पई फॉर्मूला रो व्यवहार कर एवं ता परे तुम्हें टेबल रो डिजाइन को केमिति परिवर्तन करिबो देखाओ। ता परे तुम्हें टेबल को टेक्स्ट को केमिति परिवर्तन करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो रु सिखो। वर्तमान टोटल वैल्यू बाहर करिबा पई प्रथमे तुम्हें गोटिए नुआ रो इनसर्ट कर। एथि पई एटा शेष रो पाखरे तुम्हारो कर्सर को रखी क्लिक कर। या परे तुम्हारो कर्सर को टेबल मेनू को नहीं क्लिक कर तापरे इनसर्ट ऑप्शन को जाओ एवं एठारे रो ऊपर क्लिक कर। तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे नंबर गोटे रख एवं आफ्टर को सिलेक्ट करी ओके ऊपर क्लिक कर। यह द्वारा गोटे नुआ रो तुम्हारा कर्सर परे इनसर्ट हो जिवो। एबे इठारे प्रथम तीनोटी सेल को सिलेक्ट कर तापरे तुम्हारा कर्सर को टेबल मेनू को लेकिन जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर। यापर इठारे मर्ज सेल ऑप्शन ऊपर क्लिक कर। एहा द्वारा एही तीनोटी सेल मिसी गोटिए होई जिवो। वर्तमान एठारे टोटल टाइप करिबा पई जाकी मझीरे टाइप करिबा एथि पई तुम्हें फॉर्मेटिंग टूल बार को जाई सेंटर्ड अलाइनमेंट को सिलेक्ट कर एवं एठारे टोटल टाइप कर। या परे एठारे शेष कॉलम रे टोटल वैल्यू बाहर करिबा पई एठारे तुम्हें फॉर्मूला व्यवहार करि परिबो। एथि पई प्रथमे प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे एस यू एम लेख सम तापरे ब्रैकेट आरंभ कर जो भली वीडियो रे देखा जाई छी। तापरे सब सेल गुड़ी को सिलेक्ट कर जहार तुम्हें टोटल बाहर करिया पई चाहुछ जहाँ की प्राइस कॉलम रे अच्छी। एबे ई भली भाबरे सेल गुड़ी को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। या द्वारा प्राइस कॉलम रे थिबा सब संख्यार टोटल बाहरी जिवो। एही परि भाबरे तुम्हें टोटल वैल्यू बाहर करी परिबो। वर्तमान टेबल को टेक्स्ट को कन्वर्ट करिबा पई
अर्थात तुम पाखर थिबा टेबल को टेक्स्ट रे परिवर्तन करिबा पई प्रथमे तुम्हें संपूर्ण टेबल टी को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टेबल मेनू को लेकिन जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो। यहाँ परे एटर थिबा कन्वर्ट ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो। एटर दुईटी ऑप्शन रही टेक्स्ट टू टेबल एवं टेबल टू टेक्स्ट। एठारे टेबल टू टेक्स्ट ऑप्शन को क्लिक करो। यह द्वारा तुम्हें देखी पारिबो तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जो भली वीडियो देखा जाय छी। इठार ऑप्शन रही छी टेक्स्ट गुड़िक कहा द्वारा सेपरेट हेबो अर्थात अलग हेबो। इठार टैब्स को क्लिक करो। तुम्हें देखी पारिबो पूर्व सिलेक्ट होई अछि एबे ओके बटन को क्लिक करो। एबे तुम्हें देखी पारिबो तुम्हारा टेबल टेक्स्ट को कन्वर्ट हो जाई छी एवं तहा टैब्स द्वारा अलगार होई छी। एई परि भाबरे तुम्हें कन्वर्ट ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें टूल्स मेनू रो रही जाइथिबा अन्य ऑप्शन गुड़िक विषय रे सिखिबो। कोन तुम्हें कहि परिबो मेल मर्ज विजार्ड द्वारा कोन होइथाय। मेल मर्ज गोटे गुरुत्वपूर्ण ऑप्शन अटे जहाँ को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हार निजर डॉक्यूमेंट किंबा ईमेल अनेक लोक को पठाई पारिबो। तुम्हें गोटे चिठी तैयारी करिबा पई मेल मर्ज विजार्ड व्यवहार करी पारिबो एवं एनवेलप रो फॉर्मेट करी पारिबो। मेलिंग एड्रेस रो फॉर्मेट करिबा पई मध्यो तुम्हें एहाकु व्यवहार करी पारिबो। आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं मेल मर्ज रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा। वर्तमान मेल मर्ज विजार्ड ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेनू को नहीं क्लिक करो। यहाँ परे इठारे मेल मर्ज विजार्ड ऊपर क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो इठारे तुम्हें देखी पारिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही इठारे प्रथमे गोटे नुआ डॉक्यूमेंट क्रिएट करिया पई इठारे प्रथमे क्रिएट ए न्यू डॉक्यूमेंट ऊपर क्लिक करो। या परे तले थिबा नेक्स्ट ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। या परे परवर्ती स्टेप आसीबो जहाँ कि तुम्हारा डॉक्यूमेंट टाइप अटे। इठारे तुम्हें लेटर हिसाब से पठाइबा पई चाहौछ किंबा ईमेल मेसेज पठाइबा पई चाहौछ। एबे ईमेल मेसेज को सिलेक्ट करो। ता परे नेक्स्ट ऑप्शन को क्लिक करो। इठारे एड्रेस लिस्ट सिलेक्ट करिबा पई इठारे क्लिक करो। सिलेक्ट एड्रेस लिस्ट उपरे आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो। इठारे जदि तुम्हें कौनसी एड्रेस सेव करिछो पूर्वरु ता गोटे सिलेक्ट करि परिबो किंबा नुआ क्रिएट करिबा पई इठारे क्रिएट ऑप्शन उपरे क्लिक करो। या द्वारा आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो। इठारे तुमको एड्रेस फिल अप करिबा पई हेबो जहाँ को तुम्हें पठाया पई चाहूछो। एठारे जो बड़े कि टाइटल लेटर दिया है सी एस एस एठारे तुम्हें टाइप करी परिबो मिस्टर किंबा मिसेस तापर प्रथम नाम तापर शेष नाम तापर कंपनी नेम कंपनी रो नाम एवं एठारे एड्रेस टाइप करी परिबो जो बड़े वीडियो रे एठारे टाइप करा जाय छी। इठारे एड्रेस लाइन वन एड्रेस लाइन टू इठारे एंटर करो एवं सिटी रो नाम इठारे एंटर करि परिबो। तापर स्टेट रो नाम एवं
एठारे पिन कोड एंटर करबा को होइताय जिप अर्थात पिन कोड तापर स्क्रॉल बार को व्यवहार कर तल को आसो तापर एटा कंट्री रो नाम टेलीफोन नंबर एवं टेलीफोन बिजनेस अर्थात बिजनेस पई जदि किछि तुम पाखरे टेलीफोन नंबर तांकर अछि तापर ईमेल एड्रेस जहाँ को पठाय पई चाहौछो तांकर ईमेल एड्रेस इटा टाइप करिवो जो भाई वीडियो रे इठारे कनेक्ट एट द रेट ऑफ कंप्यूटर शिक्षा डॉट ओआरजी टाइप करा जाय छी तापर तळ को आसो स्क्रॉल बार को इथिमे व्यवहार करि परिवो इठारे जेंडर अर्थात मेल किंबा फीमेल इठारे टाइप करो तापर ओके ऊपर क्लिक करो एबे याकु सेव केउठारे करिवो ताडे सिलेक्ट करि परिवो एवं क्यों नाम रे सेव करिया पे चाहौछ एठारे नाम दियो तापर सेव ऑप्शन ऊपर क्लिक करो एबे इठारे ता आसी जीवो तुम्हें देखि परिवो एबे ओके ऊपर क्लिक करो एबे परवर्ती स्टेप पई एठारे नेक्स्ट ऊपर क्लिक करो एठारे तुम्हें देखि परिवो क्रिएट ए सैल्यूटेशन अछि तुम इठारे क्लिक करो तापर इनसर्ट करबा पई सैल्यूटेशन इठारे क्लिक करो एवं तुम इठारे मेल किमा फीमेल पई इठारे सिलेक्ट करि पाइबो इठारे फील्ड नेम जेंडर इठारे सिलेक्ट करि पाइबो जनरल सैल्यूटेशन इठारे सिलेक्ट करि पाइबो डियर सर और मैम इठारे गोटे सिलेक्ट करो एवं तुम ता इठारे प्रीव्यू रे देखि पाइबो एबे इठारे नेक्स्ट ऊपर क्लिक करो परवर्ती स्टेप रे तुम इठारे देखि पारिबो तुम्हारा सैल्यूटेशन केउ जगह रे रहिछि एवं तुम याकु ऊपर को किंबा तळ को मॉप करि पारिबो एपरि गति करि पारिबो एवं तुम चाहुथिबा जगह ताकु रखि पारिबो जे भळि इठारे प्रीव्यू रे देखि पारुछ एबे नेक्स्ट ऊपर क्लिक करो इठारे एडिट डॉक्यूमेंट ऑप्शन आसीबो इठारे एडिट डॉक्यूमेंट ऑप्शन को क्लिक करो एवं तुम्हें देखि परिबो एठारे तुम्हें जहाँ को पठाउछ ताकर सैल्यूटेशन सह इठारे आसुछि एबे रिटर्न करो इठारे क्लिक करी पूर्व पेज को आसो एबे इठारे नेक्स्ट ऊपर क्लिक करो जहाँकि पर्सनलाइज डॉक्यूमेंट अटे एठारे तुम्हें ताकु सर्च करि परिबो एवं तापरे नेक्स्ट ऊपर क्लिक करो जाकि सेव अटे सेव किंबा प्रिंट किंबा सेंड एठारे तुम्हें सेव स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट किंबा सेव मर्ज डॉक्यूमेंट एठारे तुम्हें सिलेक्ट करि परिबो एवं तापर सेव करि परिबो किंबा प्रिंट करि परिबो मर्ज सेल को प्रिंट मर्ज डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करि परिबो एवं एठारे जो प्रिंटर अवेलेबल अछि ता एठारे आसीबो तुम्हें देखि परिबो एवं तुम्हें एठारे सेंड करबा पई जदि ऑप्शन चाहिबो एठारे सेंड मर्ज डॉक्यूमेंट एज ईमेल को सिलेक्ट करिबो एवं एठारे ईमेल एड्रेस देबो सब्जेक्ट टाइप करिबो जो सब्जेक्ट दे तुम्हें पठाया पई चाहुछ एवं इठारे सेंड डॉक्यूमेंट ऊपर क्लिक करिबो एबे तुम्हें या ऊपर यस किमा नो किंबा कैंसिल करी तुम्हें याकु पठाई पारिबो जदि या ऊपर क्लिक करूछ तबे इठारे गोटे पेज आसीबो जोंथिरे तुम्हार नाम एवं ईमेल एड्रेस इठारे एंटर करिया पई होइथाय एबे एठारे ओके बटन को क्लिक करो किंबा या को एठारे क्रॉस बटन को क्लिक करो जेहेतु आमे वर्तमान या को व्यवहार करिबा नाही तेनो क्लोज बटन को व्यवहार करो एहि परि भाबरे तुम्हें मेल मर्ज डॉक्यूमेंट ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो।
परवर्ती ऑप्शन सॉर्ट रो अटे। कौन तुम्हें जानी छो सॉर्ट द्वारा कौन होई था? सॉर्ट द्वारा तुम्हें तुम्हारे टेक्स्ट किंबा नंबर को ऑर्डर रे सजाई रखी पारिबो। तुम्हें ताकु सानरु बड़ किंबा बड़रु सान क्रम रे सजाई रखी पारिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो देखी सॉर्ट ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए से विषय रे अधिक जानिबा। वर्तमान आमे सॉर्ट ऑप्शन रो व्यवहार करी प्राइस कॉलम रे थिबा वैल्यू को सानरो बड़ आकार रे सजाइबा। एथि पई प्राइस अर्थात दाम कॉलम रे थिबा संपूर्ण सेल को सिलेक्ट करो। या परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टेबल मेनू को लेके जाओ जो भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं गोटे थरो क्लिक करो। या परे एई थारे सॉर्ट ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एई थारे सॉर्ट क्राइटेरिया रही छी की 1 एवं कॉलम सिलेक्ट होई छी गोटिए। एबे इठारे की टाइप रे न्यूमेरिक को सिलेक्ट करो कारण आमे न्यूमेरिक को सानर बड़ आकार सजाय पई चाहुचू तेनु इठारे एसेंडिंग को सिलेक्ट करो। तापरे ओके बटन को क्लिक करो। या द्वारा तुम्हें देखी परिबो प्राइस कॉलम रे थिबा संख्या गुडीको सानर बड़ आकार रे आसी एई छी। एई परि भाबरे तुम्हें सॉर्ट ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान मैक्रोज विषय रे सिखिबा। कोन तुम्हें कहि परिबो मैक्रोज द्वारा कौन होई थाए? मैक्रोज द्वारा तुम्हें मैसेज किंबा सूचना को रिकॉर्ड करि परिबो। तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट किंबा पैराग्राफ पई गोटे शॉर्टकट तैयारी करि परिबो एवं ता परे तुम्हें चाहुथिबा जे कोनसी पेज रे जेते बेले चाहिबो ताकु लगाई परिबो। एही वीडियो को देखो एवं मैक्रोज रो व्यवहार विषय रे सिखो। वर्तमान मैक्रोज रो व्यवहार किपरि करा जाय ता देखिबा। एथि पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थरो क्लिक करो। तापरे तुम्हारा कर्सर को मैक्रोज ऑप्शन पाखो को नियो एवं एठारे रिकॉर्ड मैक्रो उपरे क्लिक करो। एठारे देखिबो उपरे गोटे बॉक्स ओपन हेउची जोंथरे रिकॉर्ड मैक्रो बोली लिखा हैछि एवं स्टॉप रिकॉर्डिंग लिखा जायछि। एबे एठारे तुम्हारा फाइल ले तुम्हें किछि लाइन किंबा पैराग्राफ टाइप करि परिबो जों भली वीडियो रे एठारे टाइप करा जायछि। ए भली तुम्हें किछि टाइप करि परिबो एवं जदि याकु बारंबार आगो को व्यवहार करबा को हेबो तेबे एहाकु तुम्हें व्यवहार करि परिबो मैक्रो द्वारा जों परि कि वर्तमान ए रिकॉर्ड हेउछि। एबे एबोली लाइन टी लेखि सारिबा परे तुम्हें याकु एठारे तुम्हारा कर्सर ऊपर को नै स्टॉप रिकॉर्डिंग ऊपर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं एठारे मैक्रो नेम दियो जो नाम रे तुम्हें याकु सेव करिबा पई चाहु छो। एठारे ABC1 एबोली भाबरे टाइप करि परिबो किछि नाम। तापरे तुम्हें याकु सेव करिबा पई एठारे सेव ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा एहा सेव होई जिवो। एबे आ गुटे फाइल को ओपन करो एवं एही ठारे सही लाइन किंबा पैराग्राफ को आनिबा पई प्रथमे ठारे क्लिक करो। तापरे तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेनू को लेके जाओ एवं गोटे थरो क्लिक करो। या परे एही ठारे तुम्हारा कर्सर को मैक्रोज ऑप्शन पाखो को नियो एवं एही ठारे ऑर्गेनाइज मैक्रोज ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो। तापरे
ओपन ऑफिस बेसिक ऊपर क्लिक करो। एठारे तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे तुम देखि परिबो तुम जे नाम रे मैक्रो सेव करथिलो ताठारे आसुछि या को सिलेक्ट करो। तापरे रन ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम देखि परिबो तुम मैक्रो रे जो लाइन किंबा पाराग्राफ रेकर्ड करथिलो ता एठारे आसी जाय। एई परि भाबरे तुम्हें मैक्रोज रो व्यवहार करी रेकर्ड करी परिबो एवं ताकु भविष्यतरे व्यवहार करी परिबो। परवर्ती ऑप्शन कस्टमाइज रो अटे। कोन तुम्हें जानी छो कस्टमाइज द्वारा कोन होई थाए? कस्टमाइज ऑप्शन द्वारा तुम्हें मेनू बार को कस्टमाइज करी परिबो एवं तहार ऑप्शन गुड़ी को कस्टमाइज करी परिबो। कस्टमाइज द्वारा तुम्हें तुम्हारा निज नाम गोटे मेनू तैयारी करी परिबो। एठारे कस्टमाइज रो अर्थ है तुम्हें तुम्हारा दरकार समय से ही कस्टमाइज ऑप्शन गुड़िकर व्यवहार करी परिबो। यार व्यवहार विषय शिखिबा पाई एही वीडियो को देखो। वर्तमान कस्टमाइज ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पाई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेनू को नहीं क्लिक करो। यहाँ परे एठार थिबा कस्टमाइज ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जो थिरे प्रथमे मेनू सिलेक्ट होई रही छि। एठारे तुम ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी मेनू गुड़ी को चेक करी परिबो। जो बले वीडियो रे देखि पारछ एटे टूल्स टेबल हेल्प विंडो एठारे फाइल रही छि। जदि तुम गोटे नुआ मेनू तैयारी करिया पई चाहौछ न्यू ऊपर क्लिक करा एवं एठार गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे मेनू नेम रे तुम्हें निजर नाम दे परिबो किंबा एथिपई किछ नाम दे परिबो। तापर ओके ऊपर क्लिक करो। या परे एठारे एंट्रीज ऐड करिबा पई ऐड ऊपर क्लिक करो। एबे एठारे तुम्हें जे गुड़ी को चाहौछ तुम्हार मेनू रे ताको एठारे ऐड करि परिबो जमती के डॉक्यूमेंट रे किंबा कंट्रोल एवं एथिरे कमांड्स गुड़ी को ऐड करि परिबो। जो भाई वीडियो रे ऐड करा जाय छी एठार तुम्हें बाछी परिबो कमांड गुड़ी को एवं कैटेगरी एठार बाछी परिबो मध्य जो भाई वीडियो रे देखा जाय छी एभली तुम्हें कैटेगरी रु एवं कमांड बाछी परिबो एवं ऐड करि परिबो। एभली भाबरे तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी इठारे कैटेगरी एवं कमांड को चेक करी परिबो एवं ऐड करी परिबो। एबे आकु क्लोज करी दियो। एबे तुम्हें देखि परिबो इठारे किछि एंट्री आसी जाय छि किछि कमांड। एबे ओके बटन को प्रेस करो तुम्हें देखि परिबो इठारे गोटे नुआ मेनू क्रिएट होई जाय छि कंप्यूटर शिक्षा नाम रे जे नाम तुम्हें देथिलो एवं इठारे केवल गोटे ऑप्शन शो करू छि कारण एक्टिवेट अछि। एबे पुनर्बार टूल्स ऑप्शन को जाओ एवं कस्टमाइज ऑप्शन को क्लिक करो। तुम आगे पूर्वपरि बॉक्स टी ओपन हेबो। एबे एठारे कीबोर्ड ऑप्शन को जाओ। एठारे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार कीबोर्ड रो फंक्शन रही छि शॉर्टकट की रही छि तुम्हें देखि परिबो स्क्रॉल बार को व्यवहार करी विभिन्न प्रकार शॉर्टकट की चेक करि परिबो। एभली भावे एठार चेक करी परिबो एवं तुम्हें यहाँ मॉडिफाई करी परिबो किंबा रीसेट करी परिबो। जो भाई वीडियो देखा जाय छी से परि परवर्ती ऑप्शन रही छी टूल बार रो तुम्हें इठारे कौन से गोटे टूल बार को सिलेक्ट करी परिबो जो भाई वीडियो देखा जाय छी एवं एठारो तुम्हें जो कमांड गुड़ी को चाहू ना ताकु हटाई परिबो स्क्रॉल बार को व्यवहार करी किंबा जदि किछि कमांड को तुम्हें चाहू छ ता को तुम्हें ऐड मध्य करि परिबो। एठारे एबोले भाबरे तुम्हें एठारे याकु अनसिलेक्ट किंबा सिलेक्ट करि परिबो एवं जदि चाहिबो गटिए एवं तुम्हें एठारे मॉडिफाई करि परिबो
तापरे ओके ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखी पार तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बारे जो परिवर्तन करथिलो ताठरे आसुना एवं पुनर्बार टूल्स मेनू को जाओ एवं कस्टमाइज ऑप्शन को क्लिक कर एवं इठार तुम्हें गोटे नुआ टूल बार क्रिएट कर पार एथिपाई न्यू ऑप्शन को क्लिक कर एवं इठे टूल बार नाम टाइप कर तापरे ओके बटन को क्लिक कर एबे इठारे तुम्हें कमांड गुड़ी को ऐड करी परिबो एथिपाई ऐड ऊपर क्लिक कर एवं इठारे कैटेगरी रु तुम्हें कमांड गुड़ी को बाछी परिबो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एवं ताकु ऐड करी परिबो एबळी भाबरे जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखि पारछ एबे याकु क्लोज कर एबे याकु ओके बटन को प्रेस कर एबे तुम्हें देखि परिबो एठारे नुआ टूल बाटी इठार आसी जाइछि एवं तुम्हें चाहूथिबा जागा रे याकु रखि परिबो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एबे तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार टूल्स मेनू को नहीं क्लिक करो तापरे कस्टमाइज ऑप्शन को जाओ एवं एठारे मैनेज को जाई एठारे तुम्हें ऐड करथिबा नुआ मेनू को इठारो हटाया पई याको सिलेक्ट करो प्रथमे तापरे मेनूज ऑप्शन को जाई इठारे डिलीट ऑप्शन को क्लिक करो कारण यह आमे व्यवहार करिया पई चाहूना हूं से परे टूल बार ऑप्शन को जाई एठार तुम्हें जो टूल बार क्रिएट करथिलो ताकु एठारे टूल बार ऑप्शन को जाई डिलीट करि परिबो जो भली वीडियो रे देखा जाई छी तापरे ओके बटन को प्रेस करो एही भली भाबरे तुम्हें कस्टमाइज करि परिबो टूल बार किंबा मेनू को आजर क्लास एठारे शेष हला तुम्हें माने समस्ते तुम्हारा राइटर फाइल को बंद करो एवं तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद करो आजर क्लास रे तुम्हें टेबल मेनू गुड़ी करो व्यवहार अभ्यास करिलो एवं टूल्स मेनू रो अन्य किछि ऑप्शन गुड़ी का विषय रे मध्य सिखिलो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।